रंग थे नूर था जब करीब तू था, एक जन्नत सा था ये जहां। वक्त की रेत पे कुछ मेरे मुझे सच में नहीं याद। इसी तरह शायद एक दिन मुझे भी भूल गई तो दिमाग में होते तो शायद मैं भूल जाती, पर तुम्हारी यादें तो मेरे दिल में हैं। ऐसे कैसे I don't know what is wrong with me और क्यों हूँ मैं इतना बेचैन, किसे करूँ कंप्लेन, किस पे डालूँ मैं ब्लेम, क्यों रे मेरे साथ में सारे माइंड गेम्स, दिमाग की मैंने लगा दी है, ये कौन सा ख्याल इतना हावी है, माँ बाप का सोच के मैं जिंदा हूँ, बाकी जीने की कोई वजह नहीं है, बाकी है जाने क्यों बदल रहा है मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, मैं अंदर से जरा भी खुश नहीं हूँ, ऐसा लगता है किसी ने एक बड़ा सा स्क्रू निकाला हुआ है मेरे दिल के थ्रू, कभी लगता है उसे मैं जानता हूँ, फिर नहीं मिलता है मुझे कोई क्लू, वेट डोंट टेल मी तू है, हेलो बेबी इज इट यू, क्या ये तू है जो मेरे अंदर अब तक कैसे कुंडली मार के चुप के बैठी है, अब क्या चाहिए तुझे जो मेरे पास था ऑलमोस्ट सब कुछ तो तू ले गई है, आई कांट बिलीव दैट अभी तक पगली तू मेरे अंदर ऐसे जिंदा है, इस गेम का साला कोई रेफरी है जो हम दोनों के पॉइंट गिन रहा है, कभी लगता है कि मैं ऐसा क्या करूं जो तू मेरे पास वापस आ जाए, मैं तुझे ऐसा क्या बोलूं जो तू मेरे सारे सैक्रिफाइसेस को समझ पाए, काश मैं तुझे बता पाता लड़की हाउ मच यू रियली मीन टू मी, मैं ऐसा क्या करूं जो एक बार तो कम से कम तुझे कभी मेरी याद आए, तुझे मेरी याद है कंगाल था, मैं मानता हूँ मेरा बुरा हाल था, मैं मानता हूँ कि मैं एक लूजर हूँ और तेरे फ्रीडम के बीच में एक वॉल था, मैं मानता हूँ कि हजारों लाखों बार शायद तू मेरे कारण रोई है, मैं मानता हूँ सब बर्बाद हो रहा था और मैं एकदम लाचार था, मैं मानता हूँ मैं इनसिक्योर हूँ और तेरे दोस्तों को लेकर परेशान था, मैं मानता हूँ मैं चिल्लाता था और हमेशा लड़ने को तैयार था, मैं मानता हूँ हर वक्त शिकायतों का मेरे पास एक बहुत बड़ा भंडार था, पर भगवान जानता है बेटा तेरे को लेकर मेरे अंदर सिर्फ और सिर्फ बहुत प्यार था, ये होने का भी शायद कोई कारण ही होगा, इसमें भी शायद उनकी कोई मर्जी है, क्योंकि ना तू मेरे चाहने से आई थी बेबी और तू ना मेरे चाहने से गई है, यू नो आज तक हिम्मत भी नहीं जुटा पाया हूँ मैं तेरे फोटोज तक डिलीट करने की, गुस्से में पहले फेंक देता हूँ फिर ढूंढ ढूंढ के ले आता हूँ तूने जो रिंग दी थी, चुप चुप के दूसरों के फोन से अभी तक मैं तेरे व्हाट्सएप के पिक्स चेक करता हूँ होपिंग कभी तो तूने लिखा होगा तेरा रियली रियली मिस माय डियरी। करते थे ना अभी आधे घंटे के हम दोनों के ब्रेकअप, फिर कैसी रोती हुई शक्लें बनाकर करते थे ना एक दूसरे को अपने पिक्स व्हाट्सएप, हाँ मैंने बोला था चली जा, जानता था लंबा नहीं चलने वाला ये नाटक, पर पता नहीं था इस बार तू लौटेगी नहीं, तेरी लाइफ में कोई और आ चुका ना बेबी, आप 10 दिन में तू किसी और के साथ में थी, इतनी भी तुझे क्या जल्दी थी मुझे सुधरने का, मुझे संभलने का, एटलीस्ट मेरी जान एक मौका तो देती, मैं भी एक वीक इंसानी हूँ बाबा, हो गई यार मुझसे गलती, एक कंफ्यूजन था सॉर्ट हो जाता लेकिन ये करने की तुझे क्या जरूरत थी, बहुत जल्द मैं देखना तुझे भुला दूंगा और मेरी लाइफ में कोई और लड़की आएगी, मैं दुनिया की उसे सारी खुशियां दूंगा, वही होगी मेरी सबसे पहली प्रायोरिटी, तुझे क्या लगता था हाँ मैं जिंदगी भर तुझे लेकर रोता रहूंगा, और फक आई एम रॉन्ग, मैं जानता हूँ तेरी जगह कोई नहीं ले पाएगी, कब तक ऐसे डिनाइल में रो रो कर मैं अपनी लाइफ जीऊं, काश ऊपर वाला मुझे एक मौका दे कि तुझसे आकर मैं ये कह सकूं, क्या बताऊं दिल में यूं खामोशियां है क्यों, तू बता मैं क्या करूं तुझे मैं कैसे जाने दूं, कि तुझे मेरी याद है उस बात का नहीं कि तू मेरे साथ नहीं, अफसोस तो उस बात का है कि तुझे मेरी याद भी नहीं आती।